Hello students, welcome to this video of data science unit 5. In this video we are going to cover loops, conditional expressions and functions. So before proceeding with this video, let's take a brief recap about what we discussed in previous video. In previous video we have discussed about input output arrays, matrices. In input output we have discussed about the input methods, basic output methods, how we can read data from the file, how we can store data to a file or writing data in a file. Then we discuss about the arrays of syntax and matrices, manipulations based on array and matrices both, and data access of arrays and matrices. Now in this video we are going to discuss about the loops, their types, conditionals, executions or conditional statements, followed by the functions. So let's start with conditional executions or conditional expressions, or also known as conditional statement. So basically, conditional statement is a programming construct where a decision is made to execute some code based on Boolean value, means true or false type of condition. It is just a scenario where we have to decide which code should be executed and sometimes when it is executed. So let's discuss with this a simple diagram. Suppose I am having this situation where I have to check whether x is greater than 0 or not. If it is true, then we follow the yes path where we are going to print our x is positive. But if we find this condition is false, then we go for this direction where we do not take any action, or we do not code any coding. We do not execute any coding. But it also be possible that we can also write some code here to execute it in case of the condition is false. So it is depending upon the true and false condition. Let's discuss about the types of conditional statements. So R provides the four type of basic conditional statements, although it is basically three types, but somehow we can told them four types. So basically sabse pehla jo hai, that is if a statement consists of Boolean expression, if it is true then it is executed, else no action will be taken. Another one is if else, this is two condition, at least one condition must be true. If condition is true we can execute a if part, if not then else part must be executed. A ya to A option hoga ya B hoga. Pehli wali condition jo thi usme yadi condition true hai to execute karna hai, otherwise koi action nahi hoga, but yahan pe at least ek action hoga. Teesri categories mein hum jate hain jisko hum kehte hain if else. Kuch log isko if else ya else if else if bhi कहते हैं. So basically the terminology is nested if else. जब हम if else के साथ if else का use करते हैं, या if else if situations जहाँ पे आती है, जब हम बात करते हैं condition के अंदर condition की, तब इस तरीके के statements को हम use करते हैं. But यहाँ पे भी जो scenario होगा वो ये होगा कि either you can use if condition, then you can go with the if, else we can go with the else, and else part we also put a new condition with if. So this is similarly going like a structure. Ye ek structure ki tarah banta jata hai. And lastly switch. Switch jo hai wo aapko facility provide karta hai ki aap ek saath multiple values ko check kar lein. If mein aap ek condition check kar sakte hain, if else mein aapko do choices milengi. Nested if else mein initially aapko do choices milengi, but har choice ke andar aap do choice ke options de sakte hain. Switch case ek saath aapko more than two choices ka option provide karta hai. If ko dekhte hain,
सिंपली फॉर्म ऑफ डिसीजन कंट्रोलिंग स्टेटमेंट जो यूज किया जाता है वो इफ स्टेटमेंट है। एक सिंपल से प्रोग्राम्स के थ्रू हम देखते हैं कि सपोज आई हैव अ नंबर एंड आई स्टोर इट अ वैल्यू 10 एंड आई वांट टू चेक वेदर दिस नंबर इज ग्रेटर देन 0 और नॉट। यदि ये कंडीशन ट्रू होती है देन द रिजल्ट्स विल बी दिस, नंबर इज पॉजिटिव। साथ में मैंने एक और कंडीशन रखी है कि इफ नंबर इज लेस देन 0 प्रिंट नंबर इज नेगेटिव। अब ये दोनों मैंने अलग अलग इफ में रखी हैं। जो भी कंडीशन ट्रू होगी, क्योंकि यहाँ पे 10 जो है वो पॉजिटिव है इसलिए ये वाला कोड एग्जीक्यूट होगा, बट यदि ये 10 नेगेटिव होता तो सिर्फ ये वाला कोड यूज होता। मतलब एटलीस्ट दो में से कोई एक ही चलेगा, दूसरा जो कंडीशन है वो यूजलेस हो जाएगी। लेट्स टेक ए आउटपुट। सो नंबर इज पॉजिटिव जस्ट बिकॉज 10 हैज पॉजिटिव वैल्यू। कंटिन्यू विद नेक्स्ट इफ एल्स। इफ एल्स कंडीशंस में बेसिकली दो ब्लॉक्स होते हैं, ट्रू ब्लॉक्स और फॉल्स ब्लॉक्स। तो इफ जो है वो आपका ट्रू ब्लॉक्स है और एल्स जो है वो आपका फॉल्स ब्लॉक है। तो यदि ट्रू कंडीशन मिलती है तो इफ पार्ट एग्जीक्यूट होगा और यदि फॉल्स कंडीशन मिलती है तो एल्स पार्ट आपको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। ये डिपेंड करता है कंडीशन पे। हो सकता है यदि मैंने कंडीशन इस तरीके से लगाई है कि फॉल्स होने पे इफ एग्जीक्यूट हो और ट्रू होने पे एल्स एग्जीक्यूट हो तो भी होगा, बट मोरल ये है कि आइदर इफ और एल्स में से एटलीस्ट एक वैल्यू, एक कोड एग्जीक्यूट जरूर होगा। प्रीवियस एग्जांपल्स को ही देखते हैं, इसी प्रीवियस प्रोग्राम को मैंने इसको आपको इसके साथ बनाया हुआ है। सो यहाँ पे सपोज मैंने एक नंबर लिया 10, अब यहाँ पे मैंने इसकी वैल्यू कर दी है -10। प्रीवियस एग्जांपल में हमने इसको पॉजिटिव रखा था, इस बार हमने इसको नेगेटिव रखा है। इफ नंबर इज ग्रेटर देन 0 देन नंबर इज पॉजिटिव, एल्स else must be placed immediate after if। यदि if के बाद हम इसको यहाँ पे place नहीं करते हैं तो कभी कभी ये misplace else की एक error आपको generate करता है। इसलिए कोशिश ये करें कि जब भी आप इसको if जहाँ पे close कर रहे हैं उसी के साथ उसका else का start कर दें। यहाँ पे मैंने दिया है कि यदि number जो है वो 0 से greater नहीं है तो नंबर होना चाहिए नेगेटिव, इसलिए एल्स पार्ट में मैंने यहाँ पे वैल्यू दिया नेगेटिव। अब जो कि देखने से ही समझ में आ रहा है कि -10 इज अ नेगेटिव वैल्यू एंड एल्स पार्ट मस्ट बी एग्जीक्यूटेड जस्ट बिकॉज द मेंशन कंडीशन इज नॉट ट्रू। सो लेट्स सी द आउटपुट। यस, आउटपुट इज नंबर इज नेगेटिव। लेट्स गो टू द नेक्स्ट नेस्टेड इफ एल्स और इफ एल्स इफ। यहाँ पे भी मैंने एक सिंपल सा एग्जाम्पल जो है वो कोट किया हुआ है। वो एग्जाम्पल ये है कि सपोज मैंने मार्क्स एक वेरिएबल लिया है जिसमें मैंने 75 वैल्यू को स्टोर कराया। नाउ आई एम गोइंग टू चेक द कंडीशंस। इफ मार्क्स इज ग्रेटर देन और इक्वल टू 85, यदि मार्क्स जो है वो 85 या 85 से ज्यादा है देन प्रिंट ए ग्रेड। ए ग्रेड जो है वो मार्क्स के बेसिस पे उसको अलॉट होना चाहिए। एल्स, एल्स क्या करूं यदि 85 से बड़ा नहीं है तो क्या? तो मैं उसको फेल नहीं कर सकता क्योंकि अब यहाँ पे मेरे पास और कंडीशंस हैं जो मुझे चेक करनी है। देन आई विल गो विद द एल्स पार्ट एंड अगेन चेक वेदर द मार्क्स इज ग्रेटर देन इक्वल टू 65। यस, 75 इज लाइव ग्रेटर देन 65, देन प्रिंट बी ग्रेड। रिमेंबर इन केस ऑफ इफ एल्स, इफ एनी वन पोर्शन इज एग्जीक्यूटेड रेस्ट आर इग्नोर्ड। यदि ये यहाँ पे एग्जीक्यूट हो गया तो बाकी के जो कोड्स हैं वो एग्जीक्यूट नहीं होंगे, इग्नोर कर दिए जाएंगे क्योंकि हमारा टास्क जो है वो कंप्लीट हो गया। वहीं यदि इसकी वैल्यू 95 होती तो सिर्फ इतना ये फर्स्ट इफ पोर्शन एग्जीक्यूट होता, बाकी के पार्ट जो है वो नेग्लेक्ट कर दिए जाते हैं। बट कोडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसको कंटिन्यू कर रहे हैं कि यदि सपोज हम मान लेते हैं कि यहाँ पे 75 नहीं होता और कोई वैल्यू होती है लोअर देन 65 होती है, तब ये अगेन
else part में जाता और else के साथ फिर हमें again एक if हमने लगाया है जिसमें हमने इसको compare किया है marks should be the greater than or equal to 45. यदि ये इस range के marks होंगे तो हमें ये grade C print करेगा. यदि greater than 35 होंगे तो D grade print करेगा. इसके अलावा भी कोई value है maybe minus 75 होता या 25 होता या below 35 कोई भी value होता तो ये सबसे जो last portion है else का ये execute होगा और ये display करेगा fail. यदि हम simple basic terminology में बात करें तो हमने पहले दो condition लगाई, पहली condition wrong हुई हम else पे गए, फिर एक condition लगाई wrong हुई, फिर else पे गए, फिर एक condition लगाई फिर wrong हुई तो फिर else पे गए और ये हम तब तक लेके जाएंगे जब तक कि सारे if else जो हम settle नहीं कर लेते. यहाँ पे यदि हम count करेंगे तो जितने pair if के होंगे उतने ही जो है else available होंगे हमारे साथ. Let's take a output. So output is B grade. Why this B grade? Just because 75 is lie between the range of 85 and 65. This is the upper range. क्योंकि हमने पहले ही चेक कर लिया था कि greater than 85 होगा तो ये कोड एग्जीक्यूट होगा तो greater than 85 नहीं है. It means next जो होगा उस conditions को हम check करेंगे. Now discuss about the switch. Switch statement permits a variable to be tested in favor of equality against a list of case value. यहाँ पे हमारे पास case values होते हैं, उन case values के basis पे हम इसको check करते हैं कि which case must be executed. और ये जो case value है ये switch होती है एक case से another case. एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं. सपोज मैंने एक वेरिएबल लिया y, इसमें मैंने 12 को इनिशियलाइज कर दिया है सिंपल इनिशियलाइजेशन थ्रू दी इक्वल्स टू. a को मैंने 10 से इनिशियलाइज किया है और b को मैंने 2 से इनिशियलाइज किया है और मैंने जो स्विच की एक वैल्यू लगाई है वो ये लगाई है कि आपकी x में जो भी ऑपरेशंस होगा स्विच के थ्रू सिलेक्शंस का वो स्विच में हमने किसको कंपेयर कराया है y को कि y की वैल्यू के अकॉर्डिंग आपको डिसीजन लेना है. मैंने उसमें चार केस दिए हैं. पहले केस में जो मैंने रखा है 9, सपोज y की वैल्यू 9 होगी तो क्या होना चाहिए. 9 यदि है तो कैट फंक्शन का यूज किया है मैंने एडिशन इक्वल्स टू प्रिंट कराने के बाद और a और b दोनों का एडिशन डिस्प्ले हो जाए. यदि 12 है तो कैट की वैल्यू जो प्रिंट होगी वो होगी सब्सट्रैक्शन इक्वल्स टू a माइनस b. यदि ये वैल्यू 18 है तो इस पे हम बात करेंगे कैट डिवीजन की कि हमें डिवीजन मिलना चाहिए a डिवाइड बाय b. और यदि बात आती है कि यदि कैट की y की वैल्यू जो है वो 21 है तो हम जाएंगे a इनटू b मल्टीप्लिकेशन पे और फाइनली जो है वो हम x को प्रिंट कर देंगे. अब देखते हैं कि इसका आउटपुट क्या आता है. तो इसका आउटपुट है सब्सट्रैक्शन इक्वल टू 8. अब सब्सट्रैक्शन क्यों आया, क्योंकि जो y की वैल्यू थी दैट मस्ट बी 12 और 12 कौन सा केस है, दिस सेकंड केस इज मैच विद द केस. सो सब्सट्रैक्शन इक्वल्स टू कॉल हुआ और साथ में a माइनस b यानी 10 माइनस 2 8 की वैल्यूज हमें यहां पे रिसीव हुई. सो ये हमारे बेसिक जो थे वो आपके एक्सप्रेशन स्टेटमेंट्स थे, कंडीशनल स्टेटमेंट्स थे जिसमें हमने चार चीजें देखी. अब मूव करते हैं हम अगले टॉपिक की तरफ जो है हमारा लूप. लूप्स आर बेसिकली यूज्ड फॉर द एग्जीक्यूशन ऑफ सिमिलर कोड्स इनटू मल्टीपल टाइम्स. कोडिंग में बहुत सारी सिचुएशंस ऐसी आती हैं जब हमें सेट ऑफ कोड या ब्लॉक ऑफ कोड को एन नंबर ऑफ टाइम्स उसको एग्जीक्यूट करना है. ऐसे सिचुएशंस के लिए जो यूज किए जाते हैं उनको हम कहते हैं लूप स्टेटमेंट्स. सो बेसिकली लूप स्टेटमेंट्स अलाउ अस टू एग्जीक्यूट अ स्टेटमेंट और ग्रुप ऑफ स्टेटमेंट और सेट ऑफ कोड्स टू एग्जीक्यूट मल्टीपल टाइम्स. इसको देखने के लिए सिंपल सा एक बेसिक एग्जांपल्स लेते हैं. सपोज ये कंडीशंस है, इसको कंडीशंस को हमें चेक करना है. इफ कंडीशन इज ट्रू देन वी कैन एग्जीक्यूट द कोड एंड आफ्टर एग्जीक्यूशन वी कैन मूव अगेन एंड अगेन चेक द कंडीशन एंड दिस साइकिल विल हैपन कंटीन्यूअसली अंटिल द कंडीशन इज फॉल्स. इफ कंडीशन इज फॉल्स देन वी कैन डिसकंटिन्यू दिस लूप.
सो जो पूरा कोड है वो एक साइक्लिक फॉर्म कर रहा है, इसलिए हम इसको कहते हैं लूपिंग स्टेटमेंट्स। सो बेसिकली यदि हम आर की बात करें तो आर में थ्री तरीके के लूप्स होते हैं, फॉर लूप जो कि सिमिलर होते हैं, तीनों लूप सिमिलर होते हैं बट इनके जो स्ट्रक्चर्स हैं वो थोड़े से डिफरेंट होते हैं, सबको हम वन बाय वन एक्सप्लेन करेंगे। सो फॉर लूप, वी हैव अ फॉर लूप, देन रिपीट लूप एंड व्हाइल लूप। सो हमारे पास जो है वो थ्री लूप हैं, तीनों के तीनों का काम यह है कि सेट ऑफ कोड को एंड टाइम या डिफाइंड टाइम एग्जीक्यूट करना, बट इनके जो यूज करने का तरीका है, जो सिंटैक्स है, दैट आर क्वाइट डिफरेंट। सो लेट्स स्टार्ट विद द लूप, लेट्स स्टार्ट विद द फॉर लूप। सो फॉर लूप इज अ मोस्ट पॉपुलर कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट्स, सबसे ज्यादा जो यूज किया जाता है वो फॉर लूप यूज किया जाता है। ये सिंपली आइट्रेट वेक्टर को जो है वो आइट्रेट करता है कंटिन्यूसली एंड टाइम या डिफाइंड कंडीशंस के बेस पे हम इसको नंबर ऑफ टाइम्स एग्जीक्यूट करवाते हैं। सिंपल यदि सिंटैक्स की बात करें तो सबसे पहले फॉर लूप, देन वैल्यू एंड वेक्टर, किसी भी एक वेक्टर में कितनी वैल्यूज है उतने टाइम ये कोड एग्जीक्यूट होगा। सो एक एग्जांपल के थ्रू देखते हैं। सपोज मैंने एक वेरिएबल लिया है एक्स जो कि वेक्टर है, इसमें सी वेक्टर से मैंने कुछ रैंडम नंबर्स जो है इसमें स्टोर करवाए हैं, और एक काउंटर वेरिएबल लिया है जिसको मैंने जीरो से इनिशियलाइज कर दिया है। अब मैंने यहाँ पे फॉर लूप लगाया है और फॉर लूप में मैंने एक वैल्यू वेरिएबल का यूज किया है और इसको बताया है कि यह वैल्यू वेरिएबल किसके अकॉर्डिंग एग्जीक्यूट होगी, इस एक्स के अकॉर्डिंग। यानी अब एक्स में जितने एलिमेंट्स हैं सबके लिए ये फॉर लूप एग्जीक्यूट होगा। यदि हम ट्रेडिशनली कंपेयर करें जो हमारी ट्रेडिशनल लैंग्वेजेस हैं सी, सी प्लस प्लस, जावा, उनमें और इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है कि वहां आपकी तीन कंडीशंस होती थी, इनिशियलाइजेशन होता था, कंडीशन चेक होता था, इंक्रीमेंट एंड डिक्रीमेंट पोर्शन होता था। यहाँ आपके इस लूप में जो है वो सिंपल एक ये है कि आप जिस वेक्टर को रेफरेंस देंगे उस पर्टिकुलर एलिमेंट के रिस्पेक्ट में है ये उतनी टाइम्स ही लूप चलाएगा। अब यहाँ पे मैंने एक कंडीशन दी है, इफ कंडीशन, कि वेरिएबल परसेंटेज परसेंटेज, जब हमने ऑपरेटर्स पढ़े थे तो याद होगा आपको कि हमने यूज किया था आपके रिमाइंडर्स को आइडेंटिफाई करने के लिए, तो मॉड्यूलस ऑपरेटर की तरह ये काम करता है। डिवाइड बाय टू नॉट इक्वल टू जीरो, यदि किसी भी नंबर को मैं टू से डिवाइड करूं और उसका रिमाइंडर जो है वो नॉन जीरो है, मींस ऑड नंबर, सो मुझे इन ऑड नंबर्स को क्या करना है, काउंट। तो मैंने क्या किया, काउंट इक्वल्स टू काउंट प्लस वन, तो जितने मुझे ऑड नंबर्स मिलेंगे उतने की वैल्यू को मैं, उतने टाइम्स काउंटर को मैं इंक्रीमेंट कर दूंगा, और एट लास्ट जब ये मेरा लूप क्लोज होगा तब मैं इस काउंटर को प्रिंट करूंगा कि ये जो मेरे पास इतनी सीरीज है इसमें मेरे पास कितने नंबर्स हैं जो ऑड हैं। इसी की जगह यदि मैं इसको इक्वल्स टू जीरो कर देता तो ये मुझे इवन का काउंट दे देता। लेट्स सी आउटपुट। सो आउटपुट इज 11 आइटम्स आर ऑड। लेट्स फाइंड आउट। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and 11. So 11 items are odd in this vector. So in this way, for loop is used. Next is repeat loop. Similarly, it also performs the iterations of block of code, but it is a special type of loop where no condition is from exit. So, इस repeat loop के through हम बहुत आसानी से infinite loops define कर सकते हैं, मगर ये हमारे लिए proper solution नहीं है। इसलिए जब इस loop के अंदर ही हमें exit condition mention करनी होती है। सो सिंटैक्स की यदि हम बात करें तो रिपीट लूप, देन कमांड्स, देन एग्जिट कंडीशन, आपको जो सेट ऑफ कोड्स है उसी के अंदर आपको एग्जिट कंडीशन देनी होगी। यदि हमने एग्जिट कंडीशन नहीं दी तो ये लूप चलता जाएगा और
सिर्फ चलता ही जाएगा। एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं, ये यहाँ पे एक सिंबल आ रहा होगा आपको, ये कंसोल का है। यहाँ पे हमने रीड लाइन मेथड यूज करी है, इसलिए ये जो है हम इसको कंसोल पे एग्जीक्यूट करेंगे। मैंने एक टोटल लिया, टोटल को जीरो से इनिशियलाइज किया, फिर मैंने एक नंबर वेरिएबल लिया और उसको मैंने रीड लाइन के थ्रू, जब हमने मेथड्स पढ़ी थी इनपुट आउटपुट मेथड पे, तो हमने बात करी थी कि रीड लाइन बाय डिफॉल्ट स्ट्रिंग वैल्यूज को एक्सेप्ट करता है और यदि मैं यहाँ पे कोई नंबर स्ट्रिंग में ले लूंगा तो वो एग्जीक्यूशन नहीं करेगा, इसलिए मुझे उसको टाइप कास्ट करना पड़ा। इसलिए मैंने मेथड्स यूज करी है एस डॉट न्यूमेरिक। हमने नंबर्स वाले वीडियोस में ये चीज ऑलरेडी देखा था कि हमें कैसे किसी भी स्ट्रिंग को नंबर में या डबल को नंबर में या नंबर को डबल में कन्वर्ट करना है। तो एज न्यूमेरिक को हमने यूज किया हुआ है, यानी जो भी वैल्यू आएगी स्ट्रिंग को उसको ये किसमें कन्वर्ट कर देगा, नंबर में। प्लीज एंटर एनी इंटीजर वैल्यू। यूजर से हमने एक इनपुट लिया है, सपोज यूजर ने 10 इनपुट किया और हमने इसमें लगाया रिपीट लूप। और मैंने क्या किया कि टोटल जो मैंने किया था उसमें टोटल प्लस नंबर, जो भी नंबर्स हम ऐड कर रहे हैं, क्योंकि हमने तो 10 ऐड किया है बट वो रिपीट होगा, वन बाई वन रिपीट होगा, उसको एड ऑन करेंगे और नंबर इक्वल्स टू नंबर प्लस वन करते जाएंगे। यानी टोटल मेरा जीरो है, नंबर इनिशियल वैल्यू है 10, यानी मैं 10 से स्टार्ट करूंगा और ये 10 को मैं नंबर को एग्जीक्यूट करता जाऊंगा और उसका जो है सम वो डिस्प्ले करता जाऊंगा टोटल वैल्यू को। और साथ ही मैंने एग्जिस कंडीशन क्या रखी है कि यदि टोटल की वैल्यू 100 से ज्यादा हो जाए तो आप इसको क्या कर देंगे, ब्रेक कर देंगे। यानी मेरी एग्जिट कंडीशन कब होगी, जब मेरी टोटल वैल्यू जो है वो 100 प्लस हो जाएगी। लेट्स सी द रिजल्ट्स। सबसे पहले टोटल जब जीरो था और नंबर की वैल्यू 10 थी तो मेरा सम आया 10, फिर मेरी वैल्यू हो गई 11 क्योंकि नंबर प्लस 1, तो वैल्यू हो गई मेरी 11, तो 10 प्लस 11 21, देन 21 प्लस 12 33। सिमिलरली हम कब तक गए, ओह माय गॉड 108 तक, जबकि मेरी कंडीशन तो थी टोटल ग्रेटर देन 100। ये कैसे आया, जब ये कंडीशन चेक हुई थी तब मेरे टोटल की वैल्यू थी 91 एंड 91 के बाद जब ये फर्दर एग्जीक्यूट हुआ, यानी 11 12 13 14 15 16 मींस 17, टोटल 91 प्लस 17 जब इसमें ऐड हुआ तब जाके सम की वैल्यू जो है 108 पहुंची। उसके पहले जो टोटल की वैल्यू थी वो थी आपकी 91, तो यहाँ पे 91 के लिए कंडीशन ट्रू थी, बट जैसे ही हमने इसको फर्दर एग्जीक्यूट किया अब जाके हमारे पास टोटल हुआ 108 और यहाँ पे ये हमारी कंडीशन जो है वो फॉल्स हो गई है और हमने, मतलब कंडीशन जो है वो ट्रू हो गई है और हमने जो स्टेटमेंट था इसका ब्रेक उसको यूज कर लिया है और हम इस फॉर लूप से बाहर आ गए हैं। इसलिए यहाँ पे सम जो है वो लास्ट आया हमारा 108 जो कि टोटल की वैल्यू थी। सो इस तरीके से हमारा रिपीट लूप जो है वो वर्कआउट करता है। नेक्स्ट इज व्हाइल लूप। व्हाइल लूप के लिए हमें जो है पहले कंडीशंस मेंशन करनी होती है। सो सिंटेक्स के थ्रू देखते हैं, व्हाइल कीवर्ड के साथ सबसे पहले हमें उसकी टेस्टिंग कंडीशंस या टेस्ट एक्सप्रेशंस जो है वो देना होता है ताकि हम इसको प्रॉपरली टर्मिनेट कर पाए। तो यहाँ पे हमें बताना होगा कि व्हाट इज द लास्ट टर्मिनेटिंग कंडीशंस। एग्जांपल देखते हैं, मैंने एक वेरिएबल लिया है n वेक्टर और इसमें मैंने रैंडम वैल्यूज डाली हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9। एक सम वेरिएबल लिया है जिसको मैंने जीरो से इनिशियलाइज किया है और मैंने व्हाइल की कंडीशन लगाई है कि जब तक n नॉट इक्वल टू जीरो है तब तक हम इसको क्या करते जाएंगे, एग्जीक्यूट करते जाएंगे। सम में मैंने सम प्लस n मॉड्यूल 10, यानी ये हमेशा जो भी n की वैल्यू होगी उसको 10 से डिवाइड करेगा और जो रिमाइंडर आएगा वो यहां देता जाएगा, यानी सम में हम हमेशा रिमाइंडर ऐड करते जाएंगे। और उसके बाद हमने जो नई वैल्यू है n की उसको डिफाइन किया हुआ है n इक्वल्स टू एज इंटीजर n by 10। As integer हमने इसलिए रखा है क्योंकि इस नंबर को यदि मैं divide by 10 करूंगा तो मुझे हमेशा
डबल नंबर या फ्रैक्शन नंबर ही मिलेगा, इसलिए मैंने उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया है। और एट लास्ट इस लूप को एंड होने के बाद मैंने सम ऑफ द डिजिट्स नंबर को डिस्प्ले कराया कि भाई इन सारी जो डिजिट्स हमने एंटर करी थी इनका सम क्या है। सो लेट्स टेक ए आउटपुट। सम ऑफ द डिजिट्स ऑफ द नंबर इज 45। यदि मैं 1 से 9 तक के इनकी नंबरों को ऐड करता हूं तो 45 आएगा। अब ये एग्जीक्यूट कैसे हुआ देखते हैं। सबसे पहले कंडीशन चेक हुई, क्या n नॉट इक्वल टू 0 है? यस, नॉट इक्वल टू 0 है, तो हम गए, सम की वैल्यू 0 थी, हमने इसको डिवाइड बाय 10 किया तो हमारे पास रिमाइंडर आया, जो हमारा रिमाइंडर था वो था 9, हमने इसको ऐड कर दिया। उसके बाद हमने फिर इसको कंपेयर कराया कि इसकी नई n की वैल्यू क्या होगी, तो नई n की वैल्यू में से हमारा 9 माइनस हो गया। अब जो नई वैल्यू थी 1 2 3 4 5 6 7 8 थी, इसके साथ हमने प्रोसेस किया, क्या ये हमारी नॉन जीरो है? बिल्कुल नॉन जीरो है। हमने फिर डिवाइड किया, हमें मिला 8, हमने 9 प्लस 8 को ऐड कर दिया, और ये हम कब तक करते गए? जब तक कि n की वैल्यू जो है वो 0 से छोटी नहीं हो गई, क्योंकि एक टाइम के बाद जब ये 1 बचेगा और 1 डिवाइड बाय 10 करूंगा तो 0.1 आंसर आना चाहिए, बट चूंकि मैंने इंटीजर लिया हुआ है इसलिए इसकी वैल्यू होगी 0। तो अब यहाँ पे आपका जो लूप है वो कंडीशन फॉल्स कर रहा है, इसलिए हम इसको एग्जिट कर देंगे और हमारा जो रिजल्ट आया है 1 से लेके 9 तक के डिजिट का एडिशन वो है 45। सो हमने तीन लूप देखे, हमने फॉर देखा, हमने रिपीट देखा और हमने वाइल देखा। अब हम आगे प्रोसीड करते हैं अपने अगले टॉपिक पे, जो है हमारा फंक्शंस। सो बेसिकली फंक्शन इज अ ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट और सेट ऑफ स्टेटमेंट विच आर ऑर्गेनाइज्ड टुगेदर टू परफॉर्म अ स्पेसिफिक टास्क। आर लैंग्वेज कैन प्रोवाइड अ सीरीज ऑफ इनबिल्ट फंक्शन अलोंग विद अ फैसिलिटी टू क्रिएट योर ओन फंक्शन नोन एज यूजर डिफाइंड फंक्शंस। सो फंक्शंस में सिंपली ये एक डिफरेंस है कि जो कोड है वो उतनी बार एग्जीक्यूट होगा जितनी बार आप फंक्शंस को कॉल करेंगे। सो लैंग्वेज आर में फंक्शंस को क्रिएट करने के लिए जो है वो फंक्शन कीवर्ड का यूज किया जाता है। एक बेसिक सिंटैक्स देखें कैसे यूजर डिफाइंड फंक्शंस को हम क्रिएट करते हैं। सो सबसे पहले फंक्शन का नाम होगा, उसके बाद फंक्शन कीवर्ड का हम यूज करेंगे या फंक्शन का यूज करेंगे, उसके बाद जो आर्ग्यूमेंट्स हैं वो हम सप्लाई करेंगे। आर्ग्यूमेंट्स ऑप्शनल हैं, आप चाहें तो देना चाहें दे दें, नहीं देना चाहें तो नो इश्यू। फॉलोड बाय द फंक्शन बॉडीज एंड टर्मिनेशन। सो फंक्शन हैज अ फोर कंपोनेंट्स बेसिकली। तो यदि हम कंपोनेंट्स की बात करें तो फंक्शन नेम जो है वो कंपोनेंट होना चाहिए, फंक्शन का कोई ना कोई नेम होगा, सो दैट वी कैन आइडेंटिफाई। फंक्शंस जो है वो एज ए ऑब्जेक्ट्स आर में स्टोर किए जाते हैं। देन आर्ग्यूमेंट्स यानी फंक्शंस कितने तरीके के आर्ग्यूमेंट्स या पैरामीटर्स को एक्सेप्ट कर रहा है, ऑप्शनल होते हैं, आप चाहें तो दें, आप चाहें तो डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट या विदाउट आपके आर्ग्यूमेंट्स भी ये फंक्शंस को बना सकते हैं, रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। देन फंक्शन बॉडी, व्हाट इज द पर्पस ऑफ फंक्शन बॉडी? इज द सेट ऑफ स्टेटमेंट दैट आर डिफाइंड अंडर द फंक्शंस इज कॉल्ड फंक्शन बॉडी। हम क्या टास्क परफॉर्म करवाना चाह रहे हैं वो हमें बताएगी फंक्शन बॉडी। और लास्ट इज रिटर्न वैल्यू, मींस व्हाट इज द अल्टीमेट आउटपुट ऑफ दिस फंक्शन और फंक्शन बॉडी शुड बी एवेल्यूएटेड। ये फंक्शन क्या टास्क कर रहा है, उस टास्क का जो फाइनल आउटपुट है उसे हम कहते हैं रिटर्न वैल्यू। व्हाट इज द रिजल्ट्स डिलीवर्ड बाय द फंक्शन। सो फंक्शंस टाइप की यदि हम बात करें तो अदर लैंग्वेजेस की तरह भी हमारे आर लैंग्वेज में दो कैटेगरीज होती हैं फंक्शन की, जिसमें जो पहली कैटेगरी है जिसको हम कहते हैं बिल्ट इन फंक्शन या इन बिल्ट फंक्शन। इसमें वो सारे फंक्शंस होते हैं जो ऑलरेडी प्रोग्रामिंग फ्रेमवर्क ने डिफाइन किए हुए हैं, आपको प्रोवाइड किए हुए हैं, आप इन फंक्शन को जस्ट टाइप करें, यूज करें और ये आपके एग्जीक्यूट हो जाते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए है
sequence, mean, max, sum, etc. अलग अलग categories के लिए अलग अलग functions available हैं, अलग अलग packages में inbuilt बहुत सारे functions होते हैं, तो इस category को हम कहते हैं inbuilt function. दूसरे हैं user defined function, जिसमें users according to their requirement it can create their own functions to perform their own task. तो ये जो functions हैं, यदि हम एक बार बना लेते हैं तो हम इनको built in function या inbuilt functions की तरह further use कर सकते हैं. तो इस वीडियो में हमारा major जो task है वो है user defined functions के बारे में discuss करना. So, सबसे पहले एक example लेते हैं user defined function का, कि हमने यहाँ पे एक function बनाया है जिसको हमने रखा हुआ है without argument category में, यानी हम इसमें कोई भी argument pass on नहीं कर रहे हैं. The function name is new function, then function keyword is used, function is used for the creating a function, and within the body of this function we use a for loop from a range 1 to 5. It means ये एक vector, sequence vector हो गया जो 1 से 5 तक का vector है, i को 1 से लेके 5 तक execute करना है. और हम यहाँ पे print क्या करा रहे हैं, हम print करा रहे हैं value of i power 2, means i की square, यानी 1 का square, 2 का square, 3 का square, 4 का square और 5 का square. और at last हमने इस function को किया हुआ है call, this is function calling. जो न्यू फंक्शन मैंने बनाया था उस न्यू फंक्शन को मैंने सिमिलरली क्या किया है, कॉल किया है. पहले मैंने उसको डिफाइन किया है और फिर बिल्ट इन फंक्शन के जैसे मैंने इसको यूज कर लिया है. सो लेट्स सी दी आउटपुट. 1 का स्क्वायर 1 होता है, 2 का 4, 3 का 9, सो ऑन, 16 एंड 25. तो ये एक यूजर डिफाइंड फंक्शन का एग्जाम्पल था जिसमें हमने एक फंक्शन बनाया और इस फंक्शन को हमने कॉल भी किया. Then function calling with an argument, how I can create a function with an argument and how I can use it. So just take a program, create a function to print a square of numbers in sequence. हम स्क्वायर्स को ही कर रहे हैं, यानी जो हमारा फंक्शन जो अभी इससे पहले बनाया था हम उसी को बना रहे हैं, बट डिफरेंस क्या है कि अब हम यहाँ पे एक आर्ग्यूमेंट का यूज कर रहे हैं. सो वी हैव यूज इट अ आर्ग्यूमेंट ए. कोड वही है, सिंपली हमने बस चेंजेस ये कर दिए हैं कि यहाँ पे हमने बी ले लिया है और आई स्क्वायर की वैल्यूज को असाइन कर दी है, बी को प्रिंट कर दिया है. और जब हम फंक्शन कॉलिंग की बात करें तो हमने इसको जब कॉल किया है तो हमने इसमें वैल्यू पास ऑन कर दी है, यानी ये अब कब तक चलेगा. यहाँ पे हमने एक और रोल डिफाइन किया है कि सिक्वेंस जो है वो 1 से स्टार्ट होगा और कहाँ तक जाएगा, जो फंक्शन में हम आर्ग्यूमेंट पास करेंगे वहां तक उसको एग्जीक्यूट करना है. प्रीवियस प्रोग्राम में हमने इसको 1 to 5 तक किया है, इस प्रोग्राम में हम इसको 10 वैल्यू दे रहे हैं, इसलिए ऑटोमेटिकली 1 to 10 तक के सारे नंबर्स का स्क्वायर प्रिंट करेगा. लेट्स हैव अ लुक ऑन रिजल्ट्स. सी, 1 से लेके 10 तक, फ्रॉम स्टार्टिंग फ्रॉम 1 to 10 आई हैव स्क्वायर वैल्यूज 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. We can pass any number and this program will execute accordingly. ये उस given number तक आपके squares को print कर देगा. So important is calling with an argument. We use here a argument and we pass this argument by calling the function. So, move to the another example. Now, we are discussing function calling with argument values. Function calling with arguments values. So, here we are creating a function with arguments. New function, then function to create a function. And we have passed 1, 2, 3 parameters in it. 3 arguments in it. And what we are doing with this in body, we have to create a results and evaluating as x multiplied by y added by z, and we have to return a value that is results. Hum kya kar rahe hain, is results ko display
कर रहे हैं. अब हाउ आई कैन कॉल दिस वैल्यू, यहाँ पे हमने फंक्शन क्लोज किया एंड मूव टू दी कॉलिंग. सो आई कैन पास दी आर्ग्यूमेंट जस्ट लाइक न्यू फंक्शन 11, 13 एंड 9. आई कैन डायरेक्टली प्रोवाइड द वैल्यू एंड इट विल डायरेक्टली टेकन बाय दी एक्स वाई एंड जेड रिस्पेक्टिवली. अनदर वे वेयर आई कैन यूटिलाइज दैट एक्स इक्वल्स टू 2, वाई इक्वल्स टू 5 एंड z equals to 3. This is also calling the function by name of argument. हम argument के name के साथ भी इसको call out कर सकते हैं. So let's take a result. What is the output of this program? So first output is 152, means 11 into 13 plus 9. Then next one is 2 into 5 plus 3. So this is the results. Both the functions, both the calling patterns are executed accordingly. So we can function calling with the argument values. Direct values bhi hum de sakte hain aur parameters ya arguments ke name ke basis pe bhi assign karke hum usko execute कर सकते हैं. नेक्स्ट, फंक्शन कॉलिंग विथ डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स. फंक्शन विथ डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स द आर इफ वी आर पासिंग द आर्ग्यूमेंट्स वेल एंड गुड, बट इफ वी डू नॉट पास द आर्ग्यूमेंट दे टेक डिफॉल्ट वैल्यू. सो जस्ट टेक अ लुक विद द प्रोग्राम. एक न्यू फंक्शन बनाया. फंक्शंस के तौर हमने इसमें एक्स की डिफॉल्ट वैल्यू ली है 11 और वाई की डिफॉल्ट वैल्यू ली है हमने 24 और रिजल्ट्स वेरिएबल में हमने इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन कंप्यूट कराया है और रिजल्ट्स को डिस्प्ले कराया है. अब हम फंक्शन को कॉल करेंगे दोनों तरीके से. तो सबसे पहले हमने इसको विदाउट गिविंग आर्गुमेंट एग्जीक्यूट करवाया है न्यू फंक्शन, और उसके बाद हमने इसमें पैरामीटर पास करने के बाद, आर्ग्यूमेंट पास करने के बाद हमने इसको कॉल किया है. तो ये दो रिजल्ट्स देने चाहिए, पहला डिफॉल्ट के साथ और दूसरा आपकी पैरामीटर्स के साथ. तो डिफॉल्ट में है इसकी जो वैल्यू है वो 264 है, मींस मल्टीप्लिकेशन ऑफ 11 एंड 24. और सेकंड जो वैल्यू है दैट इज 4 इनटू 6. अब जब हमने इस फंक्शन को यूज किया तो एक्स की वैल्यू 11 नहीं थी, एक्स की वैल्यू हो गई 4, वाई की वैल्यू हो गई 6. ये सिर्फ तभी यूज होंगे 11 और 24 जब हम विदाउट आर्ग्यूमेंट यूज करेंगे. सो 11 एंड 24 इज बेसिकली डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट वैल्यूज. सो वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द फंक्शंस, यूजर डिफाइंड फंक्शंस एंड हाउ वी कैन क्रिएट एंड कॉल डिफरेंट डिफरेंट यूजर डिफाइंड फंक्शंस. थैंक यू फॉर द वॉचिंग दिस वीडियो.